मेरे बाइक चलाने वाले दोस्तों, अगर आपकी भी बाइक से जो है कट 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 की आवाज़ आती है तो उसमें क्या दिक्कत हो सकती है, ये हम आपको दिखा रहे हैं। ये जो हमारा अगला स्पॉकेट है छोटा, ये देखिए ये कट गया। इसके दांत जो देख रहे हैं आप, ये बहुत छोटे हो गए, इसीलिए कट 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 की आवाज़ आती है। और इसमें हम नया स्पॉकेट देख लीजिए, ये हम इंस्टॉल करने जा रहे हैं और आवाज़ एकदम से ख़त्म हो जाएगी, अच्छी स्मूथ चलेगी, आवाज़ भी अच्छी आएगी। जो कट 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 की आवाज़ होती है वो एकदम गायब हो जाएगी इसको लगाने से।